If we are a country that's not united by any particular racial identity, not united by any particular religious identity, not united by any particular ancestral identity, what is it then that unites us? And this is the challenge of civic education. The ancients would talk about, Aristotle in particular, when he would look at regimes, they would talk about the kind of education that you would need for a particular type of regime to function. And so you could think about it, but there might be a particular kind of educational structure in an aristocracy, or a particular kind of educational structure in a monarchy. And a democracy needs a particular kind of education that is much more widespread than a different kind of regime. I think at a basic level, we all agree, of course, they need to know some basic facts of our history. They need to know some basic facts about our political institutions, about how they operate in practice. But those kinds of basic facts, while sorely lacking in our general population often, are themselves not enough, I don't think. I think we have to know a little bit more and go a little bit deeper. You need to pick at least two electives. So pick what you want. Two. I just wanted to rush through. These are some big picture kinds of topics and ideas, but these are the kinds of topics and ideas that I think we need to re-engage every generation and interrogate and think through ourselves whether we actually do hold those truths to be self-evident. And if we do, that's our inheritance, and that's something that we have to pass on to the next generation. I think the challenging part, and the one that I still wrestle with, how do you do civic education in a way that unites people, that's unitive rather than divisive? But that's a difficult project. I think it's one that every generation has to tackle for itself and tackle anew, and it's one that we have to do ourselves, and I think it's critically important at this moment. It's something I think that needs to be connected to education, that it's not simply about rote memorization, it's not simply about sitting in a classroom, it really is about engaging with others. In our kind of government, in a representative, democratic, constitutional government, it's not just the political science kids that need this kind of education. It's not just history students. It's not just journalists. It's everybody, that we're all engaging in a life of citizenship. And if we're not willing to do that, this kind of government is not going to last very long. Assalamu alaikum, dosto. Umeed aap log sab khairiyat se honge. Aaj hum log civics life, yani ke ilme shahriye, class first year ka lecture number 8 yani lecture number 8 karne wale hain. आज हमारे का टॉपिक यानी कि उनवान होगा वो सिविक्स एज एन हिस्ट्री, यानी कि इल्म शरीयत बाहिसियत तारीख क्या है और इसका क्या उनवान है। यानी कि अगर देखा जाए तो इल्म शरीयत जो है यानी कि अखलाकियात या मदनियत जो भी है, ये बेटा अगर आपने अगर नोट कराओ इस सब्जेक्ट के हिसाब से जो आप लोगों को हमेशा एक चीज़ सिखाई जा रही होती है कि तारीख या अमरनियात या सोशियोलॉजी या पॉलिटिकल साइंस या इंटरनेशनल रिलेशंस, ये हर लिहाज से सिविक्स के कैसे ऐसे रुझान चल रहे हैं, एनालिसिस चल रही हैं जो हम लोग आज हम पढ़ेंगे। क्योंकि अगर देखा जाए तारीख में भी कहीं ना कहीं इल्म शहरियत का कहीं ना कहीं मिलाप भी है और कहीं ना कहीं इख्तलाफ भी है। तो हम आज इसको डिस्कस करेंगे, इसको हम शुरू करते हैं। लेकिन इस टॉपिक को शुरू करने से पहले बेटा, जो हमने प्रीवियस लेक्चर यानी कि लास्ट लेक्चर में जो हमने डिस्कस किया था कि सिविक्स एज एन सोशियोलॉजी, यानी कि इल्म शहरी बाहसियत, जो हमने देखा था कि वाकई में क्या शहरी निज़ाम में ये अहमियत के हामिल हैं या नहीं, क्या इनमें डिफरेंसेस हैं और क्या इनमें सिमिलैरिटीज़ हैं, यानी कि क्या इख्तलाफात हैं और क्या इनमें जो यकजा हैं, उनको हमने पढ़ा था। अगर आपने इस लेक्चर को नहीं देखा है तो इस लेक्चर को देखने के बाद अगर आपको कुछ चीज़ समझ ना आए तो मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। मैं इस लेक्चर का लिंक करंट लेक्चर के लास्ट में रख दूंगा, ठीक है बेटा। आज के टॉपिक को आगाज अगर हम देखें बेटा, तो हमारे पास जो तारुफ आता है तो हम लोग के जहन में पहले एक बात आती है कि व्हाट इज हिस्ट्री। अब तारीख क्या है, अगर बच्चों को या बड़ों के हिसाब से अगर सवाल किया जाए तो उनके दिमाग में हमेशा एक बात आ रही होती है कि तारीख जो होता है माजी, हाल और मुस्तकबिल को देख रहे होते हैं किसी भी सोसाइटी में, तो हम उसको तारीख बोल देते हैं। लेकिन बेटा देखो, हमेशा अगर ना तारीख हमेशा डील जो करती है ना, जो असल में जो तारीख को हम लोग देखते हैं वो होता है माजी, पास्ट। ठीक है, पास्ट में हम देखते हैं, पास से सीखते हैं, यानी कि माजी में जो हमने गलतियां की हैं या अच्छाइयां की हैं उसी से हम लोग सीखते हैं, फिर उसी से हम आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। कोई भी कौम हो, दुनिया की कोई भी मुल्क हो, तो वो आगे बढ़ने की कोशिश करती है। और ह्यूमन जितने भी इंसान जो अपने माजी से जब सीखते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, हिस्ट्री।
ठीक है बेटा। और सिविक्स अगर देखी जाए तो मैंने पहले बताया था कि वो पास्ट और प्रेजेंट दोनों को देखते हैं कि पहले पास्ट में क्या हुआ, प्रेजेंट कैसा होगा, ठीक है ना। फ्यूचर का नहीं है, अभी प्रेजेंट, अभी क्या हाल है वो देख रहे हैं, ठीक है ना। तो ये चीज़ों का हम लोग देख रहे होते हैं दोनों में, चाहे वो हिस्ट्री हो चाहे वो सिविक्स हो। तो आपने अगर नोट कर लिया होगा कि हाँ कहीं ना कहीं सबसे अहम बात जब आ रही होती है तो यानी कि अब रिलेशंस यानी कि यकसानियत क्या है, इनके ताल्लुकात क्या है। अब दोनों में ताल्लुकात में अगर देखा जाए तो पहला जो है वो लेबॉर्ट्री है। अब जब लेबॉर्ट्री तजिया गा के हिसाब से अगर देखा जाए तो सिविक्स जो है वो अगर हम लोग तारीख के हिसाब से अगर देखें तो एक मालूमात में हमें बड़ा इजाफा होता है, क्योंकि तारीख होती है। इस तरह सिविक्स में भी हमारे को मिल यानी कि हम लोग जो सीखते हैं सिविक्स में अपनी ज़िंदगी गुजारने के, तो हमने इंस्टीट्यूशन जितने भी इदारे होते हैं जो माजी में हमने गलती की हुई होती है उन्हीं को सुधारते भी हैं, और उन्हीं को हाल में रखते हुए अगर देखा जाए तो हम उन सारी चीज़ों की मालूमात हासिल करते हैं एक्सपेरिमेंट करके। अब एक्सपेरिमेंट अगर देखा जाए तो सोसाइटी पूरा माशरा ही है, और माशरे के हिसाब से जितने भी लोग हैं उनका बिहेवियर है, उनकी जितनी भी मैन्युफैक्चरिंग है, जो भी है रॉ मटेरियल जो भी हम देख रहे हैं बेटा, ये हम नोट कर रहे होते हैं कि हम लोग अपना कैसे माजी में हमने किया है और हमारा आने वाला मुस्तकबिल कैसा हो जाएगा। तो दोनों का कंपैरिजन यहां पर हो जाता है। प्लस दूसरी सबसे अहम बात कि माजी अब पास्ट, अब पास्ट में अगर देखा जाए तो ह्यूमन लाइफ जितनी भी इंसानी जिंदगी है वो हम कवर अप कर रहे होते हैं सिविक्स में, क्योंकि पूरा माशरा होता है, शहर होता है, तो यही वो रीजन है। लेकिन अगर देखा जाए तो प्रेजेंट और फ्यूचर भी है। अब हिस्ट्री जो है वो सिर्फ माजी है, क्योंकि माजी में हमने देखा होता है जो हमारे को मालूम हासिल होती है माजी की होती है, तो हम अपना प्रेजेंट और फ्यूचर उसमें देख रहे होते हैं। इसी तरह हमारे इंस्टीट्यूशन जितने भी ओरिजिनेटेड होते हैं, चाहे वो म्यूनसिपल पार्टीज हों या ऑर्गेनाइजेशन हों या फिर सोशल इंस्टीट्यूशन हों या रिलेशन हों, ताल्लुकात हों वर्ल्ड के साथ, ममालिकों के साथ, तो हम ये सारी चीज़ें दोनों को मिलाकर अपनी पॉलिसीज़ बना रहे होते हैं। तो सिविक्स और हिस्ट्री का बहुत बड़ा इसमें एक यानी कि यकसानियत मौजूद है। अब इसी के हिसाब से अगर देखा जाए तो कॉमन प्रॉब्लम्स, अब हम देखा होगा आम मसले। अच्छा, आम मसलों में अगर देखा जाए तो हिस्ट्री और सिविक्स दोनों शेयर करती हैं सेवरल प्रॉब्लम्स, ठीक है बेटा, टॉपिक्स भी हैं। अगर इसमें कॉमन देखा जाए तो एवोल्यूशन है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ स्टेट है, फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट है, इसी तरह का देखा एसोसिएशन आती हैं, फैमिलीज आती हैं, लॉज आते हैं, इसी तरह नेशनैलिटी आती है, मेकिंग आती है, वगैरह वगैरह, इन सब चीजों को हम देख रहे होते हैं। लेकिन हम डिस्कस इसको इंडिविजुअलिज्म और सोशलिज्म के हिसाब से भी करते हैं, एवोल्यूशन ऑफ इंटरनेशनल ऑफिसेस के हिसाब से भी करते हैं, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट में भी हिसाब से देख रहे होते हैं कि हमने माजी में जो बनाई होती हैं वो हाल में कैसी होगा, उसका मुस्तकबिल कैसा होगा, ये सारी चीजें हम लोग नोट करते हैं। और यही वजह होती है कि जब वैल्यू ऑफ राइट की बात आती है यानी कि हुकूक के कदर की बात आती है तो ये दोनों यकसानियत में देखो बेटा, हमने माजी में जो गलतियां की होती हैं वो हाल में नहीं करें, और अगर हाल में कर ली है तो फिर हमारा मुस्तकबिल भी खराब हो जाता है। तो यही वो सारी चीज़ें होती हैं जो हमने देखनी होती है, क्योंकि यहाँ पे लोगों की राइट्स की बात हो रही है, हक हमने लोगों को देना है। अगर हमने लोगों को हक सही तरह नहीं दिया तो हमने पढ़ाई सही नहीं की हुई, हमने थ्योरी सही नहीं पढ़ी हुई है, तो प्रैक्टिकल भी वैसा काम नहीं होता। यही वो रीज़न है कि जितनी भी लोगों की कुर्बानियाँ होती जो माजी में दी हुई होती हैं वो हाल में ही बन जाती हैं और मुस्तकबिल में ही बन जाती हैं। यही वो रीज़न होता है कि हमने अपने गोल्स को अचीव भी करना होता है। प्लस पॉलिटिकल और इकोनॉमिक्स, देखो याद रखना बेटा, सियासत और माशी लिहाज से भी हम हिस्ट्री में देख रहे होते हैं। यही वो रीज़न है कि सिविक्स में भी हम लोग चीज़ों को नोट कर रहे होते हैं और कहीं ना कहीं राइट्स दे रहे होते हैं। अब राइट्स हक की बात आती है तो लोगों के हक की बात आती है। अगर हम माजी में भी वही हरकतें करते रहें और मुस्तकबिल में भी अगर वही हो तो फिर फ़ायदा क्या हुआ, ये सबसे बड़ी बात, ठीक है ना बेटा। तो ये वो रीज़न है। इसके बाद सबसे अहम मुद्दा जो आता है वो आता है डिफरेंसेस। अब फ़र्क क्या है, इख्तलाफात क्या है इन दोनों में, तो बेटा देखो पहला जो फ़र्क आता है ना वो आता है एयर वाइज स्टडी। अब मैंने अगर देखो तो सालाना हिसाब के हिसाब से देखा जाए तो हिस्ट्रीज जो होती है वो हर साल चेंज हो रही होती है। अब ये चेंज में अगर हम लोग नोट करें तो कहीं ना कहीं हमारे मटीरियल जो होते हैं, रिक्वायरमेंट जो होती हैं, जो हमारे ड्राइव्स होते हैं, जो हमारे नतीजे होते हैं, ये सब नोट कर रहे होते हैं हम हिस्ट्री में। लेकिन सिविक्स में ऐसा नहीं होता। सिविक्स में हम सिर्फ उन चीज़ों को देख रहे होते हैं जो माशरे से रिगार्डिंग हो, सब चीज़ों को नहीं देख रहे होते हैं। तो ये है, ये इख्तलाफ है। अगर हमने नोट करो, इसके बाद आता है स्कोप, वस्त। अगर हमने अगर वस्त देखे हो तो हिस्ट्री का स्कोप बहुत ज़्यादा है। अब इसलिए ज़्यादा है क्योंकि वाइडर है, जाहिर सी बात है। अब हम लोगों को मुल्कों को पढ़ना पड़ता है, फिर दुनिया को, फिर उनकी पॉलिसीज़ को, उनके रिलेशंस को, उनके सोशल, पॉलिटिकल, रिलीजियस, साइकोलॉजिकल, इकोनॉमिकल, ये सारे एस्पेक्ट में देखना होता है हिस्ट्री में। जबकि हम लोग जो देख रहे होते हैं, जो असल में जो हमारा जो रुझान होता है सिविक्स में, वो होता है लाइफ, ज़िंदगी को देखो कि ज़िंदगी कैसे गुजरेगी। अब ज़िंदगी गुजारने में अगर पॉलिसीज़ बना रहे हैं और उसमें किंग्स और क्वींस हों तो यही वो रीज़न आती है कि कहीं ना कहीं फिर वॉर का भी चक्कर आएगा, जंग का भी चक्कर होता है। अब उसमें हार
जीत भी होती है। हार जीत के हिसाब से अगर देखा जाए तो वो हमारी स्ट्रेटजीज होती हैं जो हमने माजी में की हुई होती हैं, हिस्ट्री हमें सिखाती है, तो हमें उसके हिसाब से माशरा भी बनाना पड़ता है। तो ये वो चीज़ें हैं। देखो इख्तलाफ है कहीं ना कहीं, ये इख्तलाफ है कि हिस्ट्री बहुत ब्रॉड माइंडेड होती है, सिविक इतनी ब्रॉड माइंडेड नहीं होती। अब इसके बाद अगर देखा जाए तो पॉलिटिकल अवेयरनेस, अब देखो यार बेटा ये बात याद रखना कि पॉलिटिकल एस्पेक्ट्स जो होते हैं यानी कि सियासी पहलू जितने भी हैं हिस्ट्री के हिसाब से वो इवेंट्स के ऊपर हैं, ठीक है ना। जो भी वाकयात होते हैं उसके ऊपर हम लोग रिकॉर्ड कर रहे होते हैं, चाहे हम लोग सिर्फ माजी में देख रहे होते हैं, जबकि सिविक जो होता है वो माजी हाल और मुस्तकबिल तीनों को देखना पड़ता है, जबकि ज़्यादातर जो सोसाइटियाँ बनती हैं वो मुस्तकबिल को रखते हुए बनाई जा रही होती हैं, माजी और हाल को नहीं, क्या मुस्तकबिल में क्या होगा, जबकि इंसान को पता थोड़ी है कि हाल में क्या होने वाला है, उसको जिंदा रहेगा या नहीं ये भी नहीं पता होता। देखो कितना डिफरेंस है, कितना मेजर डिफरेंस है। ये वजह होती है कि हम मुस्तकबिल में ये सोच रहे होते हैं कि हम लोग ये करेंगे वो करेंगे वो, क्योंकि हम लोग माजी में हम लोग ज़्यादातर ये नहीं नोट कर रहे होते कि हमारी गलतियाँ, देखो मैंने पहले बताया ना गलतियाँ होती हैं, देखते भी हैं समझते भी हैं, लेकिन वो ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू समझते हैं, लोगों को देखते हुए समझ रहे होते हैं, ये चीज़ हम लोग को नोट करनी होती है। और इसी के बाद अगर देखा जाए तो बेसिक आइडियोलॉजी जो होती है, बुनियादी नज़रियात जो होते हैं हिस्ट्री के हिसाब से जो डील कर रहे होते हैं, फैक्ट्स के ऊपर यानी कि इन्फॉर्मेशन के ऊपर डील कर रही होती है, पास्ट में जो हुआ होता है उसके नतज क्या होते हैं हम उसको देख रहे होते हैं, प्लस जो सिविक्स होती है यानी कि शहरीत के हिसाब से अगर देखा जाए तो हमने उसूलों को देख रहे होते हैं, रवैयों को देख रहे होते हैं, हम लोगों को देख रहे होते हैं कि वो किस तरह से बिहेव करेंगे, किस तरह से उनका रिजल्ट आएगा। अब अगर आपने नोट करा होगा सोशल पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस भी कहीं ना कहीं एथिक्स के ऊपर मॉरल पॉइंट ऑफ व्यू को देख रही होती हैं, यही वो रीजन है कि जो पास रिकॉर्ड्स होते हैं उनको हम इतनी ज्यादा तरजीह नहीं दे रहे होते किसके ऊपर, सिविक्स के ऊपर। लेकिन अगर सिविक्स में अगर हम लोग नोट करें तो पास में ही रखते हुए सिविक्स के हिसाब से सोसाइटीज बन रही होती हैं, और सोसाइटी जब बन रही होती है उसमें डिपार्टमेंट्स भी होते हैं, और मैंने आपको भी कहा ना म्युनिसिपल लॉज ऑर्गेनाइजेशंस इवन द कॉन्स्टिट्यूशंस, हम बकायदा लोगों को देखते हैं कि उनके दिमाग कैसे चल रहे हैं, कि क्या ये जो लॉ बनेगा ये सारी चीज़ें सही होंगी, क्या ये नज़रिया हमारे मुल्क के हिसाब से बैठेगा। ये वो सारी चीज़ें होती हैं जो बेटा हम लोग नोट कर रहे होते हैं, और ये हमारा रुझान होता है कि कहीं ना कहीं हम लोग जो एनालिसिस कर रहे होते हैं वो सिविक्स और हिस्ट्री में दोनों में सिमिलैरिटीज़ को देख रहे होते हैं, यकसानियत को देख रहे होते हैं, क्योंकि बेटा कहीं ना कहीं सिविक्स का जो थोड़ा सा पहलू आता है वो कहाँ पर आता है, तारीख में भी आता है। अगर तारीख को ना देखें तो हमारा माशरा जो है वो वैसा डेवलप्ड नहीं हो सकेगा जैसा हम लोग सोच रहे हैं। देखो बेटा माशरे भी दो तरीके होते हैं, एक आइडियल होते हैं एक रियलिस्टिक होते हैं। आइडियल माशरा फैंटेसीज में डूबा हुआ है, जो आप सोचो हो जाएगा। रियलिस्टिक में जो होता है वो हिस्ट्री में आ रहा होता है, कि आप हिस्ट्री को देखते हुए जो होने वाले हकीकत में उसको आप नोट कर रहे होते हो, और वो हकीकत वाले जो होते हैं वो ज़्यादातर कामयाब होते हैं और वही माशरा बनाने में भी कामयाब होते हैं। यही इसका कंक्लूजन है, यही इसका नतीजा है। अगर आप नोट करोगे कि लोग हमेशा बोलते हैं कि माजी जो अपना भूल जाती हैं कौमें उनका मुस्तकबिल भी नहीं होता, जैसी बात है कौम बनती है सोसाइटीज़ भी बनती हैं, माशरा बनता है फिर उसके बाद मुल्क बनता है, यही वो रीज़न होता है कि हमने नोट करना होता है कि यकसानियत कहाँ पर है, तारीख में और शहरियत में। अच्छा शहरियत पूरा का पूरा जहाँ अगर देखा जाए तो ब्रांच या एक कोड या एक पार्ट है किसका, हिस्ट्री का भी। तो यही वो रीज़न है कि हिस्ट्री बहुत ज़्यादा वाइड पर है, बहुत ज़्यादा ब्रॉड पर है, हमने उसको भी देखना होता है। इसलिए सिविक्स का पूरा रुझान किस पर होता है, पास प्रेजेंट और फ्यूचर में। अगर आज के लेक्चर में आपको कुछ चीज़ समझ ना आई तो मेरे साथ जरूर शेयर करें, कमेंट करें, और आपको इसके रिगार्डिंग कोई सर्वे या रिसर्च या मालूम हो तो बेटा वो भी मेरे साथ जरूर शेयर करें, कमेंट करें, इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके उन बच्चों उन लोगों तक पहुँचाएँ जो लाइल में। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, अल्लाह हाफिज़।